दोस्तों, कभी कभी जिंदगी में छोटी सी गलती भी बहुत बड़ी कीमत ले लेती है। सोचिए, एक खांसी की साधारण दवा जिसे राहत देने के लिए दिया गया, वही दवा किसी बच्चे की जान ले ले। ये कितना डरावना है। हाल ही में एक ऐसा मामला सामने आया है जिसने पूरे देश को हिलाकर रख दिया। ऐसा मामला जिसमें एक कप सिरप ने मासूम बच्चों की जान ले ली। नाम है कोल्ड्रिप सिरप। आज की इस वीडियो में मैं आपको पूरी कहानी स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा कि आखिर इस दवा में ऐसा क्या था जिससे यह जहर बन गई। केस की शुरुआत से लेकर जांच, केमिकल एनालिसिस, सरकारी कार्रवाई और आपकी सावधानियां, क्योंकि ये कहानी सिर्फ एक दवा की नहीं बल्कि हमारे पूरे हेल्थ सिस्टम की है। इसीलिए वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। वेलकम टू माय चैनल सेहत एंड साइंस। कुछ दिनों पहले मध्य प्रदेश के शिवपुरी और राजस्थान के भरतपुर जिलों से रिपोर्ट आई कि कई बच्चों की तबीयत अचानक बिगड़ गई। सिम्टम्स एक जैसे थे: उल्टी, पेशाब में कमी और फिर किडनी फेलियर। सभी में एक कॉमन बात निकली, उन्होंने एक ही कप सिरप लिया था जिसका नाम था कोल्ड्रिप। जांच शुरू हुई और जो सामने आया उसने सबको चौंका दिया। रिपोर्ट्स के अनुसार कम से कम 20 बच्चों की मौत मध्य प्रदेश में हुई। कोल्ड्रिप सिरप में डाइथाइलिन ग्लाइकोल डीईजी नामक एक्सट्रीमली टॉक्सिक केमिकल पाया गया, जिसकी क्वांटिटी लगभग 48.6% थी, जो कि नॉर्मल लिमिट से बहुत ज्यादा थी। कोल्ड्रिप सिरप मैन्युफैक्चरिंग कंपनी श्रीसन फार्मास्यूटिकल्स तमिलनाडु की है। इसके अलावा 2 अन्य सिरप्स रेस्पीफ्रेश टीआर और रिलाइव भी डीईजी कंटामिनेशन के शक में आए हैं। अब जानते हैं डाइथाइलिन ग्लाइकोल क्या होता है। डाइथाइलिन ग्लाइकोल एक इंडस्ट्रियल केमिकल है जो एंटीफ्रीज, सॉल्वेंट्स और फार्मास्यूटिकल्स प्रोडक्ट में यूज होता है। यह ह्यूमन बॉडी के लिए टॉक्सिक होता है, किडनीज और लीवर को डैमेजिंग इफेक्ट देता है। जब डीईजी बॉडी में जाता है तो यह किडनी की फिल्ट्रेशन यूनिट नेफ्रॉन्स को नुकसान पहुंचाता है, जिससे एक्यूट किडनी इंजरी, यूरिन प्रोडक्शन बंद होना, इलेक्ट्रोलाइट इम्बैलेंस और अंततः मौत हो जाती है। डब्ल्यूएचओ और ड्रग सेफ्टी एजेंसीज ने डीईजी को हाईली डेंजरस केमिकल माना है और मेडिसिन में इसकी परमिशनल लिमिट बहुत कम 0.1% रखी है। लेकिन कोल्ड्रिप सिरप में पाए गए डीईजी की मात्रा उस लिमिट से लगभग 500 गुना ज्यादा निकली। अब समझते हैं किन कारणों से कंटामिनेशन हो सकती है। कई बार सस्ती प्रोडक्शन के चक्कर में कुछ कंपनियां इंडस्ट्रियल ग्रेड केमिकल्स का इस्तेमाल कर लेती हैं। मैन्युफैक्चरिंग में क्वालिटी कंट्रोल टेस्ट को अवॉइड किया जाता है या नॉमिनल दिखाया जाता है। रेगुलेटरी इन्फेक्शंस की कमी या पेपर वर्क मैनिपुलेशन से ऐसी ट्रेजेडीज भी हो सकती हैं। डब्ल्यूएचओ ने भी कहा है कि भारत में कप सिरप्स की टेस्टिंग में स्क्रीनिंग गैप्स पाए गए हैं, यानी सिस्टम में कहीं ना कहीं लापरवाही जरूर हुई है। अब जानते हैं सरकार ने इस पर क्या कदम उठाया। सरकार ने सभी राज्य सरकारों को अलर्ट जारी किया है कि कप सिरप्स की व्यापक जांच की जाए। कंपनी के मालिक जी रंगनाथन को गिरफ्तार किया गया है। कोल्ड्रिप सिरप को तुरंत बैन कर दिया गया। सरकार ने कोल्ड्रिप सिरप की सेल पर रोक लगा दी है और स्टॉक्स जब्त कर लिए हैं। लगभग 433 बोतल्स को जब्त किया गया और 222 सॉल्ट बोतल्स को ट्रेस किया जा रहा है। डब्ल्यूएचओ ने इंडिया की कप सिरप टेस्टिंग प्रैक्टिसेस पर सवाल उठाए हैं और कहा कि इंटरनल स्क्रीनिंग गैप्स हैं। ड्रग कंट्रोल एजेंसीज और हेल्थ मिनिस्टर ने अलर्ट जारी किया और मैन्युफैक्चरर्स और स्टेट्स को क्वालिटी विजिलेंस बढ़ाने का निर्देश दिया। हेल्थ मिनिस्टर ने बयान दिया, गिल्टी विल नॉट बी स्पेयर्ड। यह मामला सिर्फ नेग्लिजेंस नहीं बल्कि क्रिमिनल ऑफेंस के तौर पर देखा जा रहा है। हम सबके लिए इस घटना से कुछ जरूर सीख है। किसी भी दवा को बिना डॉक्टर की सलाह के कभी न लें। सिरप या टैबलेट की पैकेजिंग पर हमेशा मैन्युफैक्चरर, बैच नंबर और एक्सपायरी डेट चेक करें। अननोन या अनवेरिफाइड ब्रांड से बचें। केवल अप्रूव्ड और रेप्यूटेड फार्मास्यूटिकल ब्रांड्स की दवाइयां लें। किसी दवा से अनयूजुअल रिएक्शन हो तो तुरंत मेडिकल हेल्प लें। और सबसे जरूरी है अवेयरनेस फैलाएं, क्योंकि जागरूकता ही सुरक्षा है। कोल्ड्रिप सिरप का ये मामला हमें याद दिलाता है कि दवा तभी दवा है जब उसमें जिम्मेदारी हो। हमारी हेल्थ सिर्फ डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन पर नहीं बल्कि उस कंपनी की ऑनेस्टी पर भी निर्भर करती है जो दवा बनाती है। इसीलिए सतर्क रहिए, सोच समझकर दवा चुनिए और दूसरों को भी बताइए ताकि कोई और ऐसी ट्रेजेडी का शिकार ना बने। मैं चाहूंगा कि आप इस वीडियो को अपने सभी रिलेटिव्स के साथ शेयर करें, क्योंकि एक छोटी सी अवेयरनेस किसी की जिंदगी बचा सकती है। आपको क्या लगता है, हमारा हेल्थ केयर सिस्टम कहाँ तक सेफ है? अपना ओपिनियन कमेंट में जरूर बताएं। वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें हमारा चैनल सेहत एंड साइंस, जहां हम सेहत को समझते हैं साइंस के साथ।